आपके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई हो सकती है। हम आवाम से माफ़ी मांग रहे हैं, आइंदा ऐसा कुछ नहीं होगा। हमने अपनी सारी मॉडिफिकेशंस हटा दी है गाड़ी से। सोशल मीडिया पे हम बेसिकली मॉनिटर करते हैं कि अगर ऐसी कुछ वीडियोस या रील्स। आपने इसमें फॉर्मर चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला की भी डिसरिस्पेक्ट की है, उनकी बेइज्जती की है कि सुक्याकारी में। आपसे मैं जानना चाहूँगी, आपने उनका डिसरिस्पेक्ट क्यों किया? मैम, वो मेरी गलती नहीं है, वो मुदस्सिर अजीज़ का ये डायलॉग है, मैंने खुद नहीं किया है। वो यहाँ पे काउंसिल करते हैं, नॉट ओनली इनको काउंसिल करते हैं, हम इनके पेरेंट्स को भी बुला के इनको काउंसिल करते हैं, ताकि एक गलत तासुर बाहर जाता है कि ये एक नॉर्मल लगता है कि आपको ऐसे मतलब अगर कोई कुछ भी बोलता है वो ऑडियोज़ आपको इस्तेमाल नहीं करने चाहिए, आपको अपनी अकल भी इस्तेमाल करनी चाहिए जब आप ऐसा कोई वीडियो बनाते हैं तो? यस मैम, मैं मानता हूँ हमसे भी गलती हो गई है, आइंदा ऐसा कुछ भी नहीं होगा। हाल ही में हमने आप तक एक न्यूज़ स्टोरी पहुंचाई थी जिसमें हमने आपसे कहा था कि ट्रैफिक डिपार्टमेंट की क्लियर डायरेक्शंस है, अगर कोई भी अपनी गाड़ी की मॉडिफिकेशन करता है, डिज़ाइन चेंज करने की कोशिश करता है, कलर चेंज करता है, तो उन लोगों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। अब कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने उस वीडियो का मीम बनाया, पहले आप वो वीडियो देखिए। डीजीपी ट्रैफिक की तरफ से क्लियर डायरेक्शंस है, जो भी अपनी गाड़ियों की मॉडिफिकेशन करते हैं आपके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई हो सकती है। इस मीम में ये शख्स अपनी मॉडिफाइड गाड़ी दिखाता है और डायरेक्टली इनडायरेक्टली दूसरे लोगों को एनकरेज करता है ऐसे ही अपनी गाड़ियां मॉडिफाई करने के लिए। वहीं इस वीडियो में वो फॉर्मर चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला की भी इंसल्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। तो ऐसे में ट्रैफिक पुलिस श्रीनगर इस मीम की कॉग्निजेंस लेके इस व्हीकल को भी सीज कर देते हैं और जो इस गाड़ी का ओनर है उसको भी यहाँ पर बुलाया जाता है। तो ये वो गाड़ी है जिसकी मॉडिफिकेशन की गई थी, जो उस वीडियो में गाड़ी दिख रही है आपको, यही वो गाड़ी है और इसकी सारी मॉडिफिकेशन जो है वो हटा दी गई है। ये वो शख्स है जिन्होंने वो मीम बनाया था। अब इनसे थोड़ा सा बातचीत करेंगे कि आखिर इनको मीम बनाने की क्या मजबूरी पड़ी थी। शाहिद बशीर इनका नाम है। मैं आपसे जानना चाहूँगी, आपको आज ट्रैफिक हेडक्वार्टर्स बुलाया गया है, आपकी काउंसलिंग भी की गई है, क्यों बनाया आपने मीम? बस मैम ऐसे ही बनाई थी फॉलोवर्स और ये लाइक्स वगैरह के लिए। हमसे गलती हो गई है, हमको अब माफ़ी चाहिए। अच्छा, जब हम कोई वीडियो बनाते हैं वो इन्फॉर्मेटिव होता है और आप तक पहुंचाने का यही मकसद होता है कि आपके खिलाफ कोई भी कार्रवाई ना हो, तो ऐसे में आप जब ये सब चीज़ें करते हैं, आपको नहीं लगता लोग भी एनकरेज हो जाते हैं ये मॉडिफिकेशंस करने के लिए? यस मैम, इससे सारे जो छोटे बड़े उन पर भी असर पड़ता है। हम आवाम से माफ़ी मांग रहे हैं, आइंदा ऐसा कुछ नहीं होगा। हमने अपनी सारी मॉडिफिकेशंस हटा दी है गाड़ी से। लोगों से भी यही गुजारिश है कि वो भी ये ना करे, इससे छोटे बच्चों पे गलत असर पड़ता है। अच्छा, आपकी व्हीकल भी सीज हो गई है और आपकी जो काउंसलिंग है वो एसएसपी ट्रैफिक ने की है, तो आपसे मैं जानना चाहूँगी क्या कुछ कहा उन्होंने काउंसलिंग के दौरान आपसे? यही कहा कि ये आपने गलत किया है, मॉडिफिकेशन वगैरह ये सब ठीक नहीं है, प्लेन ही रखो गाड़ी को जैसे कंपनी से आती है ऐसे गाड़ी को सीज कर सकते हैं और ये अलाउ भी नहीं है यहाँ पे, इसलिए। अच्छा, आपने इसमें फॉर्मर चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला की भी डिसरिस्पेक्ट की है, उनकी बेइज्जती की है कि सुक्याकारी में। आपसे मैं जानना चाहूँगी, आपने उनका डिसरिस्पेक्ट क्यों किया? मैम, वो मेरी गलती नहीं है, वो मुदस्सिर अजीज़ का ये डायलॉग है, मैंने खुद नहीं किया है, वो मैं खुद नहीं बोल रहा हूँ, वो मुदस्सिर अजीज़ का ये ऑडियो है, मैंने वही ऐड किया। अच्छा, आपको नहीं लगता है कि आपको ऐसे मतलब अगर कोई कुछ भी बोलता है वो ऑडियोज़ आपको इस्तेमाल नहीं करने चाहिए, आपको अपनी अकल भी इस्तेमाल करनी चाहिए जब आप ऐसा कोई वीडियो बनाते हैं तो? यस मैं मानता हूँ हमसे भी गलती हो गई है, आइंदा ऐसा कुछ भी नहीं होगा। मैं माफ़ी मांगता हूँ, आइंदा ऐसा कुछ। एसएसपी ट्रैफिक श्रीनगर सिटी मुजफ्फर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपने इस मीम का कॉग्निजेंस लिया है जिसमें गाड़ी की मॉडिफिकेशन दिखाई गई है और डायरेक्टली इनडायरेक्टली लोगों को इंस्पायर किया गया है मॉडिफिकेशन के लिए, तो क्या कुछ इनिशिएटिव्स आपकी तरफ से लिए जा रहे हैं? जिस तरीके से हमने देखा इस गाड़ी को सीज कर दिया गया है और जिसने ये मीम बनाया है उसको भी यहाँ बुलाया गया है, काउंसलिंग भी की गई है उसकी। देखिए, कांस्टेंट एंडेवर है ट्रैफिक पुलिस सिटी श्रीनगर का कि बीट अगर मॉडिफिकेशन से गाड़ी में, या अगर आप देखें स्टंट ड्राइविंग जो करते हैं, स्टंट्स करते हैं, अपलोड करते हैं, हमारा एक स्पेसिफिक एक फोकस रहा है ऑन सोशल मीडिया पे हम बेसिकली मॉनिटर करते हैं कि अगर ऐसी कुछ वीडियोस या रील्स ऐसी बनती है जिसमें आया है कि ना मॉडिफाइड व्हीकल उसमें दिखती है, या अगर कोई स्टंट करता है और लोगों को इंस्पायर करता है कि आप भी ऐसा करें, तो ये एक कांस्टेंट एंडेवर रहा है हमारा कि हम इन चीज़ों को रोकें।
जो जो हमारी नोटिस में आता है ऐसा करते हुए या अपलोड करता है तो हम उनको यहाँ पे ज़रूर बुलाते हैं। तो मोटर व्हीकल एक्ट के तनाज़ से जो भी कार्रवाई इसके अगेंस्ट जो होती है वो हम करते हैं। दूसरा, जो ये अपलोड करता है या स्टंट करते हैं तो इनका हमारा एक बाज़ाब्ता मॉड्यूल है जहाँ पे हम इनको यहाँ पे काउंसल करते हैं। नॉट ओनली हम इनको काउंसल करते हैं, हम इनके पेरेंट्स को भी बुला के इनको काउंसल करते हैं, ताकि एक गलत तासुर बाहर जाता है कि ये एक नॉर्मल सी चीज़ है, जबकि ये बहुत गलत चीज़ है। और इसमें मैं बारहा रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि पेरेंट्स से और जनरली एक सोसाइटी से कि ये एक चीज़ जो सोसाइटी में हर कोई देखता है, ये गलत है। हमारी कोशिश रही है कि इसको रोकें, तो हमारे इस एंडेवर में हमारा आप साथ दें, ताकि ये जो गलत सोसाइटी में हो रहा है, ये इसमें छोटे बच्चे इन्वॉल्व नॉर्मली होते हैं, तो पेरेंट्स जिस तरीके से उनका रोल रहना चाहिए वो दिखता नहीं है। हम अपनी लेवल पे जितना हमसे हो सकता है वी आर ट्राइंग टू डू दैट। थैंक यू। तो यहाँ पर हमने एसएसपी ट्रैफिक श्रीनगर सिटी से बात की और उन्होंने कहा कि जो भी ट्रैफिक कवानीन की खिलाफवर्जी करेंगे उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। साथ ही उन्होंने कहा कि किस तरीके से पब्लिक फ्रेंडली अप्रोच जो है वो इस्तेमाल किया जाता है इन बच्चों की काउंसलिंग करने में, जो कि अपनी गाड़ियों को मॉडिफाई करते हैं या जो स्टंट्स करते हैं, और साथ ही उनके पेरेंट्स की भी काउंसलिंग होती है। वहीं हमने उस शख्स से भी बात की जिसने ये मीम बनाया था और उसने भी आवाम से माफ़ी मांगते हुए कहा कि किसी को भी ऐसे अपनी गाड़ी मॉडिफाई नहीं करनी चाहिए ताकि वो कानून के इस एक्शन से बच सके। एशियन न्यूज़ हब के लिए श्रीनगर से फजा जाना।